हेलो गाइस, बहुत दिन हो गए थे सुबह सुबह घूमे तो आज आ गए थे सेक्टरों की तरफ घूमने के लिए। तो यहाँ का नेचर भी बहुत अच्छा था। नेचर तो मेरा भी अच्छा है गाइस। ले दे गाड़ी आराम दे वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। ए ए ए ए ए आ गई। फिर उसके बाद मैं शाम को चल पड़ता हूँ मैं अपनी किताब लेने के लिए। 12वीं का टेम्पो में सफ़र बहुत दूर का और चल पड़ता हूँ अपनी किताब लेने के लिए। आ जाता हूँ किताब लेने के लिए। यहाँ पे बहुत भीड़ थी जैसा कि आप देख सकते हो। फिर उसके बाद मैं बहुत आनाकानी करते हुए मैं अपनी किताब ढूंढने लग जाता हूँ और किताब लेके घर चल पड़ता हूँ गाइस।